एक छोटे से गांव में एक प्यारी दादी रहती थी। दादी के पास एक हरा तोता था जो बहुत समझदार था। हर सुबह दादी उसे प्यार से दाने खिलाती। तोता मीठी आवाज में कहता, दादी माँ मुस्कुराओ। एक दिन दादी बीमार पड़ गईं। तोता उड़कर गांव गया और जोर जोर से बोला, दादी बीमार हैं। गांव वाले मदद लेकर आए। दादी ठीक हो गईं। दादी मुस्कुराईं और बोलीं, तोता सिर्फ दोस्त नहीं, परिवार होता है।